क्या नाम है आपका? राकेश निषाद। पिताजी का नाम? विजय निषाद। कौन सी कंपनी में जा रहे हैं? कैफ। क्या काम करते हैं? इंसुलेशन। अब डॉक्यूमेंट सारे मिल गए आपको? पेपर? जी जी सारे पेपर मिल गए ना? जी जी। कितना पैसा भर के जा रहे हैं? एक भी नहीं। किसी ने मांगा आपसे? नहीं। कोई ज़ोर ज़बरदस्ती? नहीं। संतुष्ट है मेरी बातों से? जी। ठीक है, यात्रा मंगल। और अगर फ़्लाइट छूटती है समय से आपको एयरपोर्ट पहुंच जाना है, जिम्मेदारी आपकी होगी, फ़्लाइट छूटेगी। ठीक है।